Students, this is Aisha Azhar and you are watching my channel O Levels Islamic by Aisha Azhar. Today I will going to explain about the Quranic passages, that how to attempt Quranic passages. And I feel that students find it very difficult to attempt Quranic passages. Har dafa unko ye mehsoos hota hai ki jaise Quranic passages bahut mushkil hai karna, specially Allah and himself ki theme, they feel that it's very monotonous because in every passage the passage discusses about the same thing. But I will going to explain you that many passages are different, and in fact each passage is different from another passage just because of a single verse, and I'll show you how. So let's begin with the passage. So before starting the passage, I will explain about the questions and how to attempt part A and part B all together. That means even if you are attempting Allah's Messenger's theme or created world themes, yeah, phir, you are attempting Allah himself theme. So these rules should be applied in order to attempt part A and part B of Quranic passages. That is your question number one, and which is compulsory as well. So let's begin. So before explaining the first passage, I am explaining the question, its nature, and do's and don'ts to attempt this part. So the first question's part A is that briefly describe the main themes in each passage. So ये बेटा आपका question होगा, ये question आएगा, and इस question के accordingly आपने अपना जो भी आपका passage आपने attempt करना होगा उसको आपने इस question के accordingly you are supposed to attempt for, and this is a part A which is of 4 marks as we have discussed earlier in our paper pattern as well as in contents. All right, so how you will going to begin your passage part A? First of all, you are supposed to write the name of the surah. Of course, you know that in your paper, surah's name will not be given. Only the reference number will be given. So you are supposed to write the surah name. Then you are supposed to write the main theme, okay, whether it belongs to Allah and himself theme or created world's theme or Allah's messenger theme. Then you are supposed to write the place of revelation. Over here, students find it very difficult ki ji hum kaise yaad rakhe ki makki hai ya hum kaise yaad rakhe ya madni hai. But aap ek cheez zehn mein rakh lein ki you have 15 passages. आउट ऑफ 15 मेजोरिटी आपकी मक्की सूरज हैं, ओनली 3 सूरज आर मदनी. कौन कौन सी 3 सूरज हैं? एक आपकी सूरह बकरा, जिसको कभी कोई कहता है कि वो मदनी भी है और कोई उसका मदनी भी कहते हैं और मक्की भी कहते हैं. दूसरा सूरह जिलजाल, इसके बारे में भी यही कहा जाता है तो इसको मदनी कंसिडर करेंगे. सो सूरह बकरा, सूरह जिलजाल, एंड द थर्ड सूरह इज सूरह मायदा. दीज 3 सूरज आर मदनी, बाकी रेस्ट ऑफ द 12 सूरज आर मक्की. सो आई थिंक नाउ इट इज वेरी इजी फॉर यू टू लर्न दैट विच सूरज आर मदनी. बस वो आप 3 सूरज याद कर लें कि वो मदनी है, बाकी आपकी सारी बेटा जी वो मक्की आ जाएंगी. ठीक है, सो प्लेस ऑफ रेवल्यूशन नाउ इट्स वेरी इजी, कि प्लेस ऑफ रेवल्यूशन को याद करना इट्स वेरी इजी नाउ. देन यू आर सपोज टू राइट एक्सप्लेनेशन. एक्सप्लेनेशन कैसे करनी है? ऑफकोर्स मैंने नीचे लिखा हुआ है किस तरह आप एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करेंगे. यू कैन यूज दीज वर्ड्स मैंने यहाँ पर लिखे हुए, लाइक यू कैन राइट दिस पैसेज हाईलाइट्स. It explains us, it emphasizes, furthermore it discusses. So you can begin your sentences with these words. ठीक है, ये मैंने आपको थोड़ा सा गाइड किया कि किस तरह आपने बिगिन करना है, आपने किस तरह स्टार्टिंग लेनी है. और एक चीज आपने याद रखनी, इफ द पैसेज इज द होल सूरा देन यू विल गोइंग टू राइट द सूरा. इफ द पैसेज बिलोंग्स टू द वर्सेज यू विल गोइंग टू राइट दैट दीज वर्सेज बिलोंग्स टू सूरा, जो भी कोई सूरा है. फॉर इंस्टेंस इफ यू आर डूइंग आयतुल कुर्सी यू विल राइट दैट दिस वर्स बिकॉज इट्स अ सिंगल वर्स, दिस वर्स बिलोंग्स टू सूरा बकरा. ऑलराइट, बट यू विल नॉट गोइंग टू राइट दैट दिस सूरा बिलोंग्स टू सूरा बकरा बिकॉज इट्स नॉट द होल सूरा, इट्स जस्ट अ सिंगल पैसेज. आप वर्सेज भी लिख सकते हैं, आप वर्स भी लिख सकते हैं अगर सिंगल है, या पैसेज का वर्ड भी यूज कर सकते हैं. ठीक है, देन नेक्स्ट पॉइंट में आई हैव रिटन दैट अवॉइड यूजिंग शुड वर्ड इन पार्ट ए. ये बच्चे बहुत आराम से इसको यूज करते हैं ए पार्ट में. शुड क्यों शुड वर्ड यूज नहीं करना? बिकॉज शुड वर्ड यूजुअली गिव सजेशन. व्हेन यू आर यूजिंग शुड वर्ड दिस मींस दैट यू आर गिविंग सजेशन के मुस्लिम शुड डू दिस, मुस्लिम शुड डू दैट. नो, यू आर नॉट सपोज टू राइट दिस, क्योंकि आपसे ए पार्ट में ये नहीं पूछा हुआ. आपसे ये पूछा है कि जो पैसेज आपने पढ़ा है उसकी मेन थीम क्या है. सो यू आर सपोज टू यूज दीज सॉर्ट ऑफ वर्ड्स दैट दिस पैसेज हाईलाइट्स, इट एक्सप्लेन्स, इट टेल्स अस, इट एम्फसाइजेस, फर्दर मोर इट हाईलाइट्स. आपने इस तरह से करके इसको स्टार्ट लेना है और आपने उस पैसेज के बारे में बताना है. देन ऑफकोर्स वन रेफरेंस और कोटेशन फ्रॉम द होली कुरान ऑफ द सेम थीम. यहां मैंने ये लिखा हुआ है बेटा, मैंने आगे आपको जब रेफरेंसेज में एक्सप्लेन करूंगी. सेम थीम मीन्स दैट इफ यू आर अटेम्प्टिंग पैसेज फ्रॉम द अलाइन हिमसेल्फ थीम, देन ट्राई टू गिव रेफरेंस फ्रॉम द सेम थिंग फ्रॉम द रिमेनिंग 4 पैसेजेस. जैसे अगर आप आयतल कुर्सी कर रहे हो तो आप सूरह इख्लास की दे सकते हो, सूरह नाम की दे सकते हो, सूरह शुरा की दे सकते हो. ठीक है, तो आप इस तरह से लेके चलेंगे. सो द बी पार्ट,
आई होप ए पार्ट क्लियर हो गया होगा. बी पार्ट इज द क्वेश्चन इज दैट एक्सप्लेन ब्रीफली एक्सप्लेन द इम्पोर्टेंस ऑफ दीज थीम्स इन मुस्लिम्स लाइफ टूडे. मैंने ये हाईलाइट किया हुआ है. हाईलाइट करने का मकसद क्या है? हाईलाइट करने का मकसद ये है कि फोकस ऑन दीज पॉइंट्स, फोकस ऑन दीज वर्ड्स, कि यू आर सपोज टू राइट इम्प्लीमेंटेशन एंड इम्पोर्टेंस ऑफ दीज पैसेजेस इन आर लाइफ. एक चीज आपने और याद रखनी है जो प्रॉबेबली मैंने यहां पर नहीं लिखी लेकिन मैं अभी आपको बता देती हूं. दैट इज रीफ्रेजिंग इज नॉट अलाउड. नाउ व्हाट इज रीफ्रेजिंग? रीफ्रेजिंग क्या होती है? रीफ्रेजिंग व्हेन यू आर पिकिंग सम वर्ड्स फ्रॉम द पैसेज और उसी को थोड़ा सा चेंज करके आप उसको रीफ्रेज करें. सो इट्स नॉट अलाउड ओवर हियर. ठीक है, तो रीफ्रेजिंग को भी आपने यूज यहां पर नहीं करना. ये आपने याद रखनी है ये बात. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है जी. उसके बाद आपका आ जाता है अगेन कमिंग बैक टू पार्ट बी. आई वॉज टेलिंग यू दैट यू आर सपोज टू राइट द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस थीम इन मुस्लिम्स लाइफ. अब वो इम्पोर्टेंस किस तरह है? अब मैंने इसको भी बड़ा आसानी से बताया. इन पॉइंट्स को बेटा अगर आप जहन में रख लोगे ना तो ट्रस्ट मी आपके सारे पैसेजेस करना आपके लिए बहुत आसान है. जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस पार्ट, यू विल बी एबल टू अटेम्प्ट योर पैसेजेस. अब मैंने लिखा है कि इन ऑर्डर टू अटेम्प्ट बी पार्ट यूज ऑफ द पैसेज और द सूरा इन आर लाइफ और इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस सूरा. जैसे आयतल कुर्सी है, आयतल कुर्सी की इम्प्लीमेंटेशन आपकी लाइफ में क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, सोर्स ऑफ प्रोटेक्शन के लिए. आप एवरी फर्स्ट सलात के बाद आप पढ़ते हो तो आप जन्नत में जाते हो. नोबडी कैन स्टॉप यू इन एंटर पैराडाइज एक्सेप्ट योर डेथ. ये हदीस भी है. ठीक है, इसी तरह इंपॉर्टेंस ऑफ दिस सूरा इन मुस्लिम लाइफ, हमारी लाइफ में क्या इंपॉर्टेंस है, जैसे हमने डिस्कस किया सोर्स ऑफ प्रोटेक्शन के लिए सूरा इखलास का है कि 1/3 ऑफ कुरान है, तो ये हमारी इंपॉर्टेंस आ रही है. देन लेसन लर्न फ्रॉम द पैसेज और सूरा, आपको क्या लेसन मिल रहा है? रिजेक्शन ऑफ शिर्क मिल रही है, टू सीक अल्लाह हेल्प इन टाइम्स ऑफ डिफिकल्टीज. अब वो लेसन आपने उसमें लिखने हैं. ठीक है, देन मोस्ट इंपॉर्टेंट यूज ऑफ वर्ब्स. अब मेरे जैसे एक्सप्लेनेशन आपको बताई कि ए पार्ट में आपने एक्सप्लेनेशन कैसे लिखनी है, बाय यूजिंग दीज वर्ड्स, दिस पैसेज हाईलाइट्स, इट एक्सप्लेन्स, इट एम्फसाइजेस, फर्दर मोर इट डिस्कसेस. यहां पर यू कैन यूज वर्ब्स. ट्रस्ट मी, वेन एवर यू विल यूज वर्ब्स, इट विल बी ईजी फॉर यू टू राइट इंपॉर्टेंस, बिकॉज वर्ब्स क्या है? एक्शन वर्ड्स. जब आप एक्शन वर्ड्स यूज करेंगे तो ऑटोमेटिकली यू आर टेलिंग अबाउट द इम्प्लीमेंटेशन. गॉट इट? तो इट्स वेरी इजी. अभी मैं आपको यही वर्ब्स यूज करके आगे पैसेजेस एक्सप्लेन करूंगी. ठीक है, सो जैसे इट क्रिएट्स अ फीलिंग, इट इनकरेजेस अस टू वर्शिप अल्लाह. ठीक है, इट इनकल्केट्स, तो आप मेक्स अस, इट मेक्स अस रियलाइज, इट डिस्करेजेस अस टू वर्शिप एनी अदर बींग. ठीक है, तो ये इस तरह से आपने एक्सप्लेन करना. देन ऑफकोर्स वन रेफरेंस फ्रॉम द पैसेज ऑफ द सेम थीम. यू मस्ट हैव नोटिस दैट आई हैव रिटन दैट यू आर सपोज टू राइट रेफरेंसेस इन बोथ पार्ट. आई स्ट्रांगली बिलीव दैट रेफरेंस बेसिकली आपकी हेल्प करती है, आपको कुशन देती है. कहीं पर भी आपने कम एक्सप्लेनेशन लिखी हो या एरर किया हो तो उसको वो सपोर्ट करती है. तो ट्राई टू लर्न रेफरेंसेज एंड ट्राई टू गिव रेफरेंसेज इन बोथ पार्ट. सो दिस इज ऑल हाउ टू अटेम्प्ट पार्ट ए एंड बी. सो लेट्स बिगिन विद अल्लाह हिमसेल्फ थीम, मेन थीम पेपर वन की, एंड वील स्टार्ट विद आयतल कुर्सी. एंड बिफोर आयतल कुर्सी आई विल लाइक टू गिव द मेन आइडिया ऑफ अल्लाह हिमसेल्फ थीम. Over here I have written some points, that main points of Align Himself theme. जितनी भी आप Align Himself की theme में passages आप करोगे, ये सब इन points को कहीं ना कहीं use किए जाएंगे. जैसे in all passages Tawheed has been discussed, Allah's omniscience और Allah's knowledge is discussed, then Allah's omnipotence और Allah's power. Omniscience means Allah's knowledge, that he is all knowledgeable. Omnipotence means that he is all powerful. Then Allah's eternity has been discussed in all these passages, Allah's personality has been discussed, rejection of shirk and Allah's attributes has been discussed in all the passages. So if we read Ayatul Kursi, so you can read it thoroughly, because I have shortage of time. I want this lecture to be very precise and I want you to understand how to attempt the passages. मैंने ये सब पॉइंट्स बड़े शॉर्ट करके लिखे ताकि आपको क्विकली कम से कम टाइम्स में विद इन 16 मिनट्स और 17 मिनट्स में ये सब चीजें आपको एक पूरी थीम बता दूं और एक पैसेजेस अटेम्प्ट करने का तरीका आपको बता दूं. आई होप दिस वीडियो विल बी वेरी हेल्पफुल. ओके, सो दिस पैसेज आयतल कुर्सी विच बिलोंग्स टू सूरा नेम, एज आई टोल्ड यू बिफोर, यहां पर मैंने आपको बताया था कि हाउ टू अटेम्प्ट ए पार्ट, दैट यू आर सपोज टू राइट द सूरा नेम, मेन थीम, प्लेस ऑफ रेवलेशन, देन एक्सप्लेनेशन. और एक्सप्लेनेशन में आप ये वाले वर्ड्स यूज कर सकते हैं, दिस पैसेज हाईलाइट्स और समथिंग लाइक दैट. अब यहां पर मैंने यही काम किया है.
So you are supposed to write the surah name, that these words, this, since it's a single verse, you will not going to write surah. You will going to write that this verse belong to surah Baqarah, which explain the main theme of Allah and himself. So you have written the main theme. This is a Madni surah, or this surah surah Baqarah was revealed in Medina. But you know that some of the part was revealed in Medina and some of the part was revealed in Makkah. So overall, this is known as a Madni surah. Then you will going to explain this passage, this verse. So this verse explains about Tawheed, that oneness of Allah. It explains about omniscience, that Allah is all knowledgeable. Then it also tells us about Allah's power and authority, which can be seen everywhere on the earth and heaven. Over here you are supposed to give one reference. Maine yahan reference number bhi likh diya. Aap aaram se surah naam ki aap isme reference likh sakte hain. Then this passage discuss about Allah eternity. Yahan I have discussed about one of Arabic word. I have just picked some of the words, and it's my practice that sometimes I pick some of the Arabic words from the passages and I use it in A part, and then I explain its importance in B part as well. So Al Hayyul Qayyum means that he is everlasting and self-subsisting and all-knowing. Ab iski importance bhi maine B part mein likhi hai. Then in B part I have written its implementation, its importance in our life. मैंने सबसे पहले इंपॉर्टेंस बताई है कि वी रिसाइट आयतल कुर्सी एज अ सोर्स ऑफ प्रोटेक्शन. आपको पता है कि आयतल कुर्सी के बारे में आप सोचो, आप हमेशा अपने लिए एज अ सोर्स ऑफ प्रोटेक्शन रिसाइट करते हो, ठीक है. एंड रेसिटेशन ऑफ कुरान आफ्टर एवरी फर्स्ट सलात, एज आई टोल्ड यू बिफोर, कि हम वहां नमाज के बाद ये पढ़ते हैं तो हमें जन्नत में जाने मतलब हम उसमें वील एंटर इन द पैराडाइज. हमें कोई भी नहीं रोक सकता वहां जाने से एक्सेप्ट आर डेथ, यानी कि जब तक हम मरते नहीं है तो वो डेथ हमारी बैरियर बनी हुई है पैराडाइज में जाने के लिए, अदरवाइज वील बी इन पैराडाइज. So it encourages us. Ab see, I have written verb over here. So it encourages us to reject every notion of shirk. तो ये encourages क्या है? Verb आ गया. अब ये हमने इसकी implementation बता दी कि किस तरह हम उसको वो कर रहे हैं, हमारी किस तरह हम इसको apply कर रहे हैं, और फिर हमारे साथ क्या हो रहा है उसकी हम practice बता रहे हैं. Then I have written over here that reference. See, आप सूरह इख़लास की एक reference दे सकते हैं, verse number 1 की. Then it encourages us. यहाँ पे you can say that encourages us, या motivates us to seek Allah's help as He is omnipotent. You know, when someone is powerful, Allah is all powerful. He is the one who can solve our problem. So of course we'll seek His help. तो ये हमें सूरह जो है motivate कर रही है to seek Allah's help. तो नीचे पे मैंने फिर अगेन मोटिवेट का या यूज किया, तो आप ये भी कर सकते हैं. इट मेक्स अस रियलाइज टू डू गुड एंड अवॉइड इवल एज ही इज ओमनीसियंस. दैट मीन्स दैट एज ही नोज एवरीथिंग, नथिंग इज हिडन फ्रॉम हिम. तो दिस पैसेज इनकरेजेस अस टू डू गुड एंड अवॉइड इवल, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, वी नो दैट वील बी हेल्ड अकाउंटेबल टू अल्लाह ऑन द डे ऑफ जजमेंट. तो वील बी आंसरेबल टू हिम रिगार्डिंग आर डीड्स. तो इस तरह आप इसको डिवेलप करेंगे. देन ऑफकोर्स अल हय्यूल कय्यूम, सिंस आई हैव रिटन इन पार्ट ए, जो चीज मैंने पार्ट ए में लिखी भी होगी बेटा, मैं उसी की इंपॉर्टेंस बी पार्ट में भी बताऊंगी कि उसकी प्रैक्टिस क्या है. अब मैंने अल हय्यूल कय्यूम का बताया दैट इट मेक्स अस अल हय्यूल कय्यूम मेक्स अस रियलाइज दैट हिज लाइफ इज द सोर्स ऑफ कॉन्स्टेंट सपोर्ट ऑफ ऑल डिराइव फॉर्म ऑफ द लाइफ, एंड फ्री हिज बिलीवर्स फ्रॉम एंजाइटी एंड फियर ऑफ द अननोन्स. यानी कि जिसको अल्लाह ताला पे बिलीव होगा कि वो अल्लाह ताला इतना पावरफुल है दैट ही इज नॉट ओनली सेल्फ सब्सिस्टिंग एवर लास्टिंग एंड ऑल नोइंग, बल्कि वो कॉन्स्टेंट सपोर्ट भी है. अल हय्यूल कय्यूम से पता चलता है कि वो हमें, जब हम अल्लाह ताला पे यकीन रखते हैं तो हमें बिला वजह के गम से, एंजाइटी से और डर से दूर रखता है, क्योंकि हमें पता होता है अल्लाह इज विद अस. ऑलराइट, सो आई होप दिस पैसेज इज क्वाइट क्लियर. नेक्स्ट पैसेज इज सूरह नाम. सूरह नाम में basically first of course you will going to write the name of the surah that this passage belongs to. You may say this passage, you may say these verses, because this is the verse, these two verses belong to Surah An'am. So you can write that these verses belong to Surah An'am. Then you will going to write the name of the theme, then again it's Makki surah, then you will start explanation. Of course you will going to write about Tawheed, then omniscience, then Allah's omnipotence. Ab isme power aur knowledge dono ko discuss kiya gaya. Then you have to write the reference over here. Now this passage discuss about the personality, like he is Latif and Khabir, which means that he is unperceivable and all knowing. One more thing, ab सबको अल्लाह हिमसेल्फ की थीम बहुत मोनोटनस लगती है. इफ यू सी दैट आयतुल कुर्सी बेसिकली फोकसेस ऑन हिज नॉलेज एंड पावर, इन दो चीजों पे बेस कर रही है. यहां पर जब हम सूरह नाम करते हैं तो सूरह नाम में एक मखसूस आपको एक वर्स मिलेगी जो पिछली बाकी सूरह से इसको डिफ्रेंशिएट करेगी, एंड दिस इज द लाइन एंड दिस इज द वर्स विच डिफ्रेंशिएट इट फ्रॉम अदर डिफरेंट जो आपकी वो है पैसेजेस हैं.
इफ यू कैन सी दैट हाउ कैन ही हैव अ सन व्हेन ही हैज नो कंसॉर्ट, यानी कि कोई फिजिकल उनका किसी का कोई पार्टनर नहीं है, कोई स्पाउस नहीं है, तो कैसे उनका कोई बेटा हो सकता है. देन अगेन यहां पर हिज पर्सनैलिटी हैज ऑल्सो बीन डिस्कस दैट नो विजन कैन ग्रैस्प हिम एंड हिज ये यू इफ यू कैन सी ग्रैस्प हिज ओवरऑल विजन एंड ही इज अबव ऑल कॉम्प्रीहेंशन. अब ये वाली लाइन भी आपको अभी आप जितनी भी पैसेजेस अभी ना आता हो आपको आयतल कुर्सी में नजर आएगी और ना ही आगे पैसेजेस में आएगी. सो ये दो वर्सेज जो बीच में से चेंज हो रही है नजर आ रही है आपको, ये आपको आगे किसी में नजर नहीं आएंगी और दीज पॉइंट शुड बी इन योर पैसेज. जब भी तो आप डिस्क्रिमिनेट कर पाएंगे अगर ज्यादा हिमसेल्फ की उसमें पैसेजेस ज्यादा अगर आपके पेपर में दो आ जाते हैं तो आपको इस तरह से डिफ्रेंशिएट करना है. सो कमिंग टू इम्पोर्टेंस, इम्पोर्टेंस में वील ऑफ कोर्स डिस्कस अबाउट दैट. ऑफ कोर्स इट इनकरेजेस अस टू सीक अल्लाह हेल्प एज ही इज ओमनीपोटेंट क्योंकि वी हैव डिस्कस अबाउट हिज पावर. देन motivates us to do good avoid ill because he knows everything, he is all knowledgeable and it encourages us not to associate partner. Now you know I am using verbs over here that it encourages us not to associate partner with him and that is rejection of polytheism. Over here you are supposed to give reference of surah class verse number 3 and then I've explained the importance of latif and khabir, that latif which is unperceivable and we cannot see him in our mortal life, yani ki hum apni zindagi mein to nahi hum marne ke baad kya के दिन अल्लाह ताला को देख सकेंगे. एंड ही इज खबीर सो नथिंग इज हिडन फ्रॉम हिम एंड ही नोज आवर इंटेंशन एंड डीड्स. जब डीड्स का पता होगा तो क्या होगा, वी डू गुड विल डू गुड अवॉइड ईवल, जो मैंने ऑलरेडी ऊपर डिस्कस कर लिया. ठीक है, नाउ नेक्स्ट सूरा सूरा फुसीलत, क्वाइट इजी एंड शॉर्ट, ओनली सिंगल वर्स इज इन द सिलेबस एंड दिस वर्स ऑफकोर्स यू विल स्टार्ट विद द नेम ऑफ द सूरा, मेन थीम मक्की सूरा एज आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अर्लियर. एक्सप्लेनेशन में आपने क्या लिखना है, आपने हेडिंग्स ये नहीं देनी मैंने आपको समझाने के लिए दिया. अब एक्सप्लेनेशन में आप बताएंगे कि दिस सूरा टेल्स अस अबाउट तौहीद, देन अल्लाह एज अ क्रिएटर, अबाउट सेलेस्टियल बॉडीज में बताया है कि दैट अल्लाह इज द क्रिएटर ऑफ सेलेस्टियल बॉडीज लाइक सन मून स्टार्स, ही इज द क्रिएटर ऑफ डे एंड नाइट, ही इज ऑल पावरफुल ओमनीपोटेंस एंड इट टेल्स अस दिस पैसेज टेल्स अस टू वर्शिप अल्लाह नॉट दैट टू वर्शिप अल्लाह नॉट एज ही हैज क्रिएटेड ऑल दीज थिंग्स बट फॉर थिंग्स फॉर आर कम्फर्ट एंड ईज. ठीक है, so as he has created, so to worship Allah as he has created, sorry not as he has created all these things for our comfort and ease. All right, so ये आपका main theme होगी. Then you are supposed to give a reference of Surah Anam 102 verse. So importance में क्या है, when he is omnipotent, जब कोई powerful होता है तो आप क्या है, आप उससे मदद मांगेंगे because you know that he is the one who can solve our problems. So he is all powerful. So when he is all powerful, when we have written over here that he is all powerful, omnipotent, so when then we'll seek Allah's help. So it encourages us to seek Allah's help in times of difficulties. Then he has, since he has created day and night which are opposite and yet they can both serve the purpose of human good because the night can give rest while the day can promote activity. ये हमारी क्या हो गई, day और night की practice हमारे लिए अल्लाह ताला ने क्यों बनाया. Then it encourages us to worship Allah not his creations and then you are supposed to try the reference of Surah Shura verse number 4. Got it? Now next second last Surah, Surah Shura. Now, if you can see, okay, now which verse discriminate this surah from other surahs? If you can see, अभी तक हमने किसी भी surah में day and night का नहीं पढ़ा. ये वाली चीज जो है हमें and adore not the sun and the moon but Allah, ये हमें कहीं पर भी नजर नहीं आएगी, ना पीछे नजर आई है और ना ही आगे हमें किसी पैसेज में नजर आएगी. तो इनका होना आपके पैसेज की एक्सप्लेनेशन में बहुत जरूरी है. बाकी चीजें तो आप लिखोगे ही लिखोगे, सब चीजें सेम है, इनको आपने लाजमी लिखना है. ना सूरह शूरा, ना सूरह शूरा में जो डिस्क्रिमिनेट लाइन कर रही है वो है एंजल्स वाली बात, दैट द एंजल्स सेलिब्रेट द प्रेजेस ऑफ देयर लॉर्ड एंड प्रे फॉर फॉरगिवनेस फॉर बीइंग ऑन अर्थ. अब ये आपको कहीं पर भी नजर नहीं आएगा. एंड बिहोल्ड वेरीली अल्लाह इज ही द ऑफ फॉर गिविंग. ठीक है, ये आपकी जो है इससे डिस्क्रिमिनेट करेगी बाकी अदर भी, आपने कहीं पर भी ये नहीं पढ़ा होगा. गॉट इट? सो दिस इज बेसिकली डिस्क्रिमिनेट दिस पैसेज फ्रॉम अदर पैसेजेस. नाउ अगेन स्टार्टिंग दिस सूरा विद द नेम, विद इट्स नेम, मेन थीम एंड प्लेस ऑफ रेवलेशन एंड योर एक्सप्लेनेशन विल बी अबाउट दैट दिस सूरा एक्सप्लेन्स अबाउट तौहीद. देखें बेटा, तौहीद इज बेसिकली अ थीम ऑफ द होल कुरान
ऑफ द होल इस्लाम, हमारा मेन क्रक्स ही तौहीद पर बेस करता है, उसके बाद बाकी चीजें आती हैं। तो तौहीद आपका आगे आगे वो रिपीट होगा ही होगा। देन दिस पैसेज टेल्स अस और एक्सप्लेन अस दैट एंजल्स ऑलवेज ग्लोरीफाई अल्लाह एट्रीब्यूट्स ऑफ फॉरगिवनेस एंड मर्सीफुलनेस फॉर दोज हु रिपेंट एंड रिक्वेस्ट हिम फॉर देयर फॉरगिवनेस, एंड इट फर्दर टेल्स अस दैट ही इज ओमनीपोटेंट, सो नो वन हैज शेयर इन हिज अथॉरिटी एंड पावर। देन यू आर सपोज टू गिव अ रेफरेंस ऑफ सूरह बकरा वर्स नंबर 255, और उसका सिर्फ इतना ही हिसाब लेंगे। जहां जहां आयतल कुर्सी आई है ना बेटा, मैंने उसकी वर्ड्स लिखी है साथ, ताकि आपको पता चले उस सिंगल वर्ड्स का पार्ट कौन सा आपने लेना है, ठीक है। देन बी पार्ट में यू बी गोइंग टू टेल दैट दिस सूरह इनकरेजेस अस टू सीक अल्लाह हेल्प इन टाइम्स ऑफ डिफिकल्टीज बिकॉज ही इज ओमनीपोटेंट, ठीक है। देन इट फर्दर मेक्स अस रियलाइज दैट, आप इस तरह से मेक्स अस रियलाइज, इट मेक्स अस रियलाइज दैट नो वन हैज शेयर इन द पावर द सोवरेनिटी और द रूल ऑफ अल्लाह। देन यू आर सपोज टू गिव द रेफरेंस ऑफ आयतल कुर्सी। नाउ यू सी, मैंने यहां पर भी दी थी तो वो रेफरेंस फर्क थी, मैंने दूसरी लाइन पिक की है। देन इट मेक्स अस रियलाइज दैट फॉरगिवनेस इज ग्रांटेड टू दोज हु सीक इट विद हम्बलनेस, सो इट गिव्स होप टू द सिनर्स, जो कि गुनाह करते हैं और वो ट्रू हार्ट से आपसे अल्लाह ताला से वो माफी मांगते हैं, तो उनको अल्लाह ताला माफ कर देता है। लास्ट सूरा ऑफ दिस थीम सूरह इखलास। सूरह इखलास इज बेसिकली टेल्स यू अबाउट अल्लाहस पर्सनैलिटी, एंड यू आर सपोज टू स्टार्ट दिस सूरा ऑफ कोर्स विद सूरा नेम, प्लेस ऑफ रेवलेशन, मेन थीम। अब इस सूरा में क्या चीज डिफ्रेंशिएट करती है, ही डज नॉट बिगेट नॉर ही इज बिगॉटन एंड देर इज नन लाइक हिम, ये भी चलो आपको मिल जाएगा, लेकिन ये वाली चीज आपको नहीं मिलेगी किसी भी पैसेज में, ठीक है। सेम, तो ये आपको याद रखनी है चीजें। सो तौहीद यू बी गोइंग टू एक्सप्लेन, यू कैन राइट अबाउट सम ऑफ द बैकग्राउंड एज वेल, गिवन पीपल ऑफ मक्का, जब प्रोफेसर वॉज प्रीचिंग इस्लाम इन मक्का, तो पीपल ऑफ मक्का वर आस्किंग डिफरेंट क्वेश्चंस रिगार्डिंग द पर्सनैलिटी ऑफ अल्लाह, दैट वेदर ही एट ड्रिंक और फ्रॉम विच क्लास ही बिलोंग्स टू। तो इन द रिप्लाई ऑफ दीज क्वेश्चंस दिस सूरा वॉज रिवील्ड, यू कैन राइट दिस एज वेल। सो दिस सूरा टेल्स अबाउट द तौहीद, बेसिक तौहीद का बताती है। दिस सूरा फॉरबिड्स शिर्क एंड टेल्स अस अबाउट अल्लाहस पर्सनैलिटी एज आई टोल्ड यू बिफोर। दिस सूरा फर्दर मोर एक्सप्लेन्स अबाउट अल्लाहस इटर्निटी, दैट ही इज इटर्नल एंड ही हैज नो फिजिकल रिलेशन विद हिज बींग। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहां पर आप रेफरेंस देंगे आयतुल कुर्सी की, और मैंने यहां वर्ड्स आपकी लिख भी दिए। देन इन इंपॉर्टेंस यू आर सपोज टू राइट यूज वही वर्ब्स। सो दिस पैसेज गिव्स अस द क्लियर अंडरस्टैंडिंग ऑफ अल्लाह पर्सनैलिटी विच हेल्प्स अस टू हैव प्योर फेथ इन हिम अलोन। अब ये क्या है, अब उसकी प्रैक्टिस आ रही है। इट ऑल्सो एक्सप्लेन्स ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ तौहीद टू अवॉइड पिटफॉल्स ऑफ पॉलीथीज़म दैट इज शिर्क इन आवर प्रैक्टिकल लाइफ। व्हाट इज पिटफॉल, यानी कि उसकी टू अवॉइड डेंजरस कॉन्सिक्वेंसेज पॉलीथीज़म के, कि अगर हम शिर्क करते हैं तो वो हमें उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज फेस करने पड़ेंगे, उन चीजों को वो अवॉइड करता है इफ वी बिलीव इन दिस सूरा और तौहीद पे बिलीव रखते हैं। सो दिस सूरा इज इक्विवेलेंट टू 1/3 ऑफ द कुरान। नाउ अगेन इट्स अ प्रैक्टिकल प्रैक्टिस, जो मैंने आपको पहले ही बताया था, ये हमारी प्रैक्टिकल उससे एग्जाम्पल आ गई। देन आई हैव एक्सप्लेन द वर्ड्स अल अहद एंड अल समद, दैट इट अफर्म्स दैट अल्लाह इज वन एंड अहद दैट इज द ओनली वन ट्रू डाइटी एंड दैट ही इज सेल्फ सब्सिस्टिंग अल समद, एंड दे निगेट any claim that he was born of another or that he has a child. तो ये उसकी पूरी बात आ गई। देन आई हैव रिटन अबाउट गिवन अ रेफरेंस ऑफ सूरह अनाम वर्स 101, यू कैन यूज इट। ऑल राइट स्टूडेंट्स, आई थिंक आई हैव एक्सप्लेन वेरी वेल एंड आई ट्राई टू कम्प्लीट दिस होल लेक्चर प्रिसाइसली। सो इट वॉज माई टारगेट कि जब मैं पैसेजेस स्टार्ट करूं तो वो विद इन 15-16 मिनट्स हो जाए, और उससे पहले मैंने आपको ओवरऑल व्यू पैसेजेस का दिया था। आई होप एवरी कॉन्सेप्ट इज क्लियर टू यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड इफ यू हैव एनी क्वेरीज और क्वेश्चन रिगार्डिंग पैसेजेस यू कैन डिस्कस it with me in the comment section. Keep watching my channel, don't forget to subscribe my channel and press bell icon in order to get a notification whenever I upload the video. Thank you very much. Jazakallah.